नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, यदि आपको सर्दी खांसी जुकाम हो और गले में खराश हो और खांसी जो आ रही है वो मेनली ड्राई कफ हो यानी सूखी खांसी हो, जिसमें जब आप खांसते हो तो बिल्कुल बलगम नहीं निकलता है, तो उसकी सबसे इफेक्टिव सिरप एलोपैथिक में रेसवास कफ सिरप होती है। रेसवास कफ सिरप डॉक्टर रेड्डी फार्मास्यूटिकल के नाम से मार्केट में आती है और इसमें क्लोरफेनेरामाइन मेलिएट 2 mg प्लस लिवोड्रोप्रोपेजाइन 30 mg होती है और ये ड्राई कफ की सबसे इफेक्टिव सिरप है। इसको एडल्ट के लिए 10 ml सुबह दोपहर शाम TDS लिया जाता है। इससे सूखी खांसी, रनिंग नोज, सोर थ्रोट में बहुत जल्द राहत मिलती है।